ये गाड़ी हमारे पास ईस्ट दिल्ली से आई है, सियाज गाड़ी। इसमें सस्पेंशन का काम है, सर्विस का काम है। हमारे एक फॉलोवर की गाड़ी है, उन्होंने वीडियोस देखी होगी हमारी, फिर वो काम कराने आए हैं काफ़ी दूर से। मेरा वर्कशॉप ये द्वारका नजफगढ़ के बीच में श्याम विहार में पड़ता है। ये इसमें लिंक रोड चेंज हो रही है, जंपिंग रोड के बुश चेंज होंगे, और इसके जो चिमटे हैं लोअर आर्म उसके बुश भी कट रहे हैं। बाकी ये कैलीपर पिन इसकी चेंज होगी। काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही थी ये, मैक्सिमम आवाज़ इसकी कैलीपर पिन की थी। फिर लिंक रोड की सबसे, जो सस्पेंशन में सबसे जल्दी आवाज़ आने वाली चीज़ होती है वो लिंक रोड ही होती है। ये इसके चिमटे के बुश हैं, ये देखिए ये पूरे कट रहे हैं, दोनों साइड के सेम इस तरीके से कट रहे हैं। तो ये दोनों आर्म भी चेंज होंगे। अब मारुति की गाड़ी है तो इतना ज़्यादा महंगा सिस्टम इनमें नहीं होता है, चाहे ये सियाज गाड़ी हो। 2000 रुपये में इसका चिमटा आ जाता है। तो बाकी